टीम इंडिया के महान बल्लेबाज और क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर को लेकर ऑस्ट्रेलिया टीम के पूर्व महान बॉलर ब्रेटली ने कहा है कि महान क्रिकेट सचिन तेंदुलकर का विकेट जब गिरता था तो उससे पैदा होने वाली आवाज़ मेरी मनपसंद आवाज़ थी। बता दें कि वह कॉकलियर ग्लोबल हियरिंग एम्बेसडर के तौर पर गुरुवार को श्री माता वैष्णो देवी नारायण सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में कॉकलियर मुख बधिर इम्प्लांट के प्रमोशन के लिए आए थे। वहां उन्हें डोगरा पगड़ी पहनाकर सम्मानित किया गया। मंदिरों के शहर जम्मू पहली बार आए ब्रेटली यहां की आबो हवा से प्रभावित दिखे और कहा कि अगर उन्हें दोबारा मौका मिला तो वह जम्मू के मंदिरों में दर्शन करने जरूर जाएंगे। ब्रेटली ने बताया कि एक हादसे में उनके बेटे की सुनने की क्षमता खत्म हो गई थी, तब कॉकलियर इम्प्लांट तकनीक से उसे नया जीवन मिला और उसी दिन से वह दुनिया भर में लोगों को इसके लिए जागरूक कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया में प्रसव के बाद से ही नवजात की स्क्रीनिंग करके उसके कानों की सुनने की क्षमता का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट 9 स्पोर्ट्स से वरुण की रिपोर्ट।